हेलो गाइस, आज हमारे पास CVR 250 आई है। तो इसमें हमने 9 महीने पहले काम करा था, इसमें पिस्टन डाला था सिर्फ। तो आज इसके जो है सीम्स में और रॉकर में थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है। तो हमारे भाई बताएंगे, भाईजान कैसा लगा था काम आपको? भाई ने देखो 9 महीने पहले इसका इंजन का काम किया था इजार भाई ने। सिर्फ पिस्टन इसका रिवोर हुआ था, उसके अलावा कोई भी काम नहीं किया था। लेकिन मैं गाड़ी से 100% सेटिस्फाइड हूँ। भाई ने एक नंबर काम करके दिया था। 7-8 ट्रिप में उत्तराखंड की करके आ चुका हूँ इसके बाद, और अभी थोड़ी बहुत जो आवाज़ है वो भाई अभी करके देंगे। तो पिस्टन में भाई 9 महीने चला दिया बंदे ने और 10,000 किलोमीटर। 10,000 किलोमीटर। और आवाज़ सुनाता हूँ सिर्फ उसका जो है सीम्स की आवाज़ आ रही है। तो इसको हम ओके करते हैं, फिर दिखाते हैं आपको।